हेलो फ्रेंड्स, आई एम सालू। यू वॉचिंग माय चैनल सालूज ब्यूटी टिप्स। फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताऊंगी सर्दी जुकाम से राहत पाने के कुछ घरेलू उपाय। ठंड का मौसम जितना खुशनुमा होता है, उतना ही इस मौसम में लोग सर्दी जुकाम बुखार आदि से परेशान रहते हैं। ऐसे मौसम में आपको अपना विशेष ख्याल रखना चाहिए। ठंडे मौसम में ऐसी चीज़ों का सेवन ना करें जिससे आपका स्वास्थ्य बिगड़े। इस समय आपको तरल पदार्थों का सेवन नहीं करना है। सर्दी से बचने के लिए आपको गर्म कपड़े पहनने हैं। जब बाहर जाएं तो ऊनी कपड़ों में खुद को कवर करके जाएं। आज मैं आपको सर्दी जुकाम से बचने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे बताऊंगी। उससे पहले आप लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सालू ब्यूटी टिप्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। इसका कोई चार्ज नहीं है, ये बिल्कुल फ्री है। 1. तुलसी पत्ता और अदरक। तुलसी और अदरक सर्दी जुकाम के लिए एक रामबाण माने जाते हैं। इनके सेवन से तुरंत ही राहत मिलती है। 1 कप गर्म पानी में 5 से 7 पत्ते तुलसी के और उसमें एक छोटा अदरक का टुकड़ा लें। इन दोनों को अच्छे से उबालें और इनको उबालकर इनका एक काढ़ा बना लें। इसको धीरे धीरे पिएं। इसके सेवन से सर्दी जुकाम में बहुत जल्दी राहत मिलेगी। लहसुन। लहसुन सर्दी जुकाम में लड़ने के लिए काफ़ी मददगार होता है। लहसुन में एलिजीमिक नामक एक रसायन होता है जो कि एंटीबैक्टीरिया, एंटीवायरल और एंटी फंगस होता है। लहसुन की 5 कलियों को घी में भूनकर खाएं। ऐसा 2 बार करने में ही आपके जुकाम और सर्दी में राहत मिलेगी। सर्दी जुकाम के संक्रमण को लहसुन बहुत तेज़ी से ख़त्म करता है। अदरक की चाय। अदरक की चाय वैसे तो सबको सर्दियों में बहुत ही पसंद होती है। अदरक के वैसे हमारे लिए बहुत ही फ़ायदे हैं, लेकिन अदरक की चाय सर्दी जुकाम में बहुत जल्दी राहत देती है। सर्दी जुकाम में ताज़ा अदरक को बिल्कुल बारीक कर लें। उसे 1 कप गर्म पानी या दूध में मिलाएं और उसको कुछ देर उबलने दें। सर्दी जुकाम में इसके सेवन से सर्दी जुकाम में राहत मिलेगी। दोस्तों, मैंने बताया सर्दी जुकाम से बचने के लिए कुछ आसान उपाय। मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी परेशानी है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर मिलें। धन्यवाद दोस्तों।